हाय गर्ल्स, अगर आप भी उन लड़कियों में है ना कि आपको लिपस्टिक लगाना बिल्कुल पसंद नहीं, तो ये रील्स सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, क्योंकि ये लिपस्टिक नहीं है, लिप ग्लॉस है। ये है मार्स की लिप ग्लॉस 10/12। मेरे को इतने ज़्यादा अच्छे लगे ना, इसके सारे के सारे कलर इतने ज़्यादा पिगमेंटेड है। सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये वाटर प्रूफ और स्मॉच प्रूफ दोनों है। जब तक आप इसे रिमूवर से हटाओगे नहीं ना, ये अपनी जगह से हिलने वाले नहीं है। मेरे को ना इसके सारे के सारे ये सेट बहुत ज़्यादा अच्छे लगे, क्योंकि ये इंग्लिश कलर में आ रखे हैं। सबसे पहले आप इसका पिगमेंटेड देखो, एक ही बार में लगाने के बाद आपको इतना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे रहा है। अगर आपको ये किट चाहिए ना तो कमेंट फॉर DM।